हाय एवरीवन। तो आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ काढ़ा। तो काढ़े की रेसिपी बहुत ही इजी है। यहाँ पे जो भी सामान होगा घर में हम यूज़ कर सकते हैं। तुलसी के 2 पत्ते, थोड़ा सा अदरक, दालचीनी, 2 लौंग और आधा चम्मच हमने यहाँ पे हल्दी पाउडर ले लिया। हल्दी पाउडर बहुत ज़रूरी है यहाँ पे डालना। थोड़ा सा पुदीना और नमक भी हम इसमें डालेंगे। तो 1 गिलास मैंने यहाँ पानी ऐड कर दिया है और इसे अच्छे से हम 5 से 10 मिनट के लिए हाई फ्लेम पे इसे पका लेंगे। तो यहाँ पे मैंने गुड़ का यूज़ नहीं किया है, शहद लिया है। अगर आप गुड़ यूज़ करना चाहते हैं तो गुड़ भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इसे हम पहले नहीं डालेंगे काढ़े में, बाद में डालेंगे जब अच्छे से पक जाएगा। तो यहाँ पे हमने 10 मिनट इसे पका लिया है। अब हम इसे सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, इस काढ़े से रिलेटेड अगर आप कुछ भी जानना चाहते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, मुझसे ज़रूर पूछिएगा आपको ये काढ़ा कैसा लगा। और इस सर्दी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि हमें ये ज़ुकाम से, खांसी से बचाता है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी है? अगर अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसी ही वीडियोस देखने के लिए।